अस्सलाम वालेकुम। आई एम बैक। आई एम लेट बिकॉज आई एम इन स्टडी। आवाज़ की प्रॉब्लम होगी, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। तो भैया मैं गया था 2019 में नानों के घर। 2020 बहुत ज़्यादा करीब था। हमारा प्लान बना, इत्तेफाकन प्लान बना कि यार क्यों ना फायरवर्क देखा जाए। गीगा माल पास ही था, तो इत्तेफाकन एक प्लान बना और ये इत्तेफाकन एक ब्लॉग बन रहा है। ये ब्लॉग बनाता नहीं मैंने किसके कहने पे बनाया, मोहम्मद इरफान साहब मेरे मामू जान, उनके कहने पे ब्लॉग बन रहा है। एंड ये परफेक्टली एडिट नहीं हो सकेगा बिकॉज ये इत्तेफाकन बना है। अगर इत्तेफाकन ना बनता था भी शायद परफेक्टली एडिट ना होगा। जितना मुझसे होगा मैं उतना करूँगा, जितना परफेक्ट होगा मैं उतना परफेक्ट करूँगा। और मेरे ब्लॉग ज़्यादा लेट आएंगे बिकॉज आई एम स्टडी यार। तो आगे पेपर्स आते रहते हैं तो मैं लेट ब्लॉग डालता रहूँगा, लेट डालूंगा, लेकिन पहले से ज़्यादा खुश होकर कि मैं पहले ज़्यादा अच्छा डालूँगा। तो सारे पैसे मेरे गुलाबी उर्दू के होते हैं, बीच में सारे पैसे उसी के होते हैं। अगर वो नहीं सुनते ना और उसी को इग्नोर करते हैं तो फिर ब्लॉग देखने का कोई फायदा नहीं है भाई। तो ये छोटी सी जर्नी आपके साथ शेयर करता हूँ। बहुत रश बड़ी थी भाई, और हम देखते हैं कि हम कैसे जाएंगे।